जो हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। उम्मीद है अच्छे होने वाले। तो गाइस आज की वीडियो में हम खेलने वाले हैं क्रेजी स्पीड कार रेसिंग गेम। तो गाइस वीडियो वो बहुत ही ओपी होने वाली है, तो वीडियो को विदाउट एनी टाइम वेस्ट शुरू कर लेते हैं। तो हम ये वाली रेस खेलने वाले हैं, ठीक है। बहुत ही मज़ा आने वाला है, हमें खेलनी है ये वाली रेस। शुरू करते हैं अपन की रेस। ठीक है, वैसे हमारे रेस स्टार्ट होने वाली है। 2, 1 एंड स्टार्ट। वैसे रेस हो चुके हैं स्टार्ट। हमें चाहिए फर्स्ट प्राइज। क्या देखते हैं मिल पाता है हमें फर्स्ट प्राइज। कैसे हम सेकंड पोजीशन पर आ चुके हैं। अभी हमें फर्स्ट पोजीशन चाहिए। फर्स्ट पोजीशन पर ये वाली कार है, इसको हमें हराना है, ठीक है। ओ नहीं भाई, वाह, उसने वो वाला लिया है पर हमने भी ले लिया है। गाइस जल्दी से हमें जीतना होगा, वरना वो वाला ये रेस जीता ये वाला। पर हम भाई साहब ऐसा हम फर्स्ट पोजीशन ले लिए। बहुत ही मजा आने वाला है। पर इसने फिर से ले लिए बे, इसको मानना पड़ेगा गाइस। फिनिश लाइन गाइस, हम सेकंड नंबर पे आए या फर्स्ट। अबे भाई साहब यार, हम फर्स्ट पोजीशन पर आए। तो फर्स्ट पोजीशन भी बहुत ही अच्छी होती है। तो इस गेम प्ले अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर से लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर देना, बेल वाले आइकन कॉल पे सिलेक्ट कर देना। मिलते अगले एक ब्रांड न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।